एक दिन एक भारतीय सेना का जवान ट्रेन से अपने गांव लौट रहा था। कई दिनों की ड्यूटी के बाद वह घर जाने को लेकर बहुत खुश था। स्टेशन से उतरकर जैसे ही वह गांव की ओर बढ़ा, अचानक सुनसान रास्ते में एक डरावना भूत उसके सामने आ गया। चारों तरफ सन्नाटा और गहरा अंधेरा था, लेकिन जवान बिल्कुल शांत रहा। भूत डरावनी आवाज में बोला, तू कौन है? जवान ने पूरे आत्मविश्वास से कहा, मैं भारतीय सेना का सिपाही हूँ, देश की रक्षा करता हूँ। यह सुनते ही भूत बुरी तरह डर गया। उसका चेहरा सफेद पड़ गया और वह चिल्लाया, मुझे माफ कर दो। इतना कहकर भूत डर के मारे वहां से भाग गया। जवान मुस्कुराया और गर्व के साथ अपने गांव की ओर बढ़ गया। लेकिन अफसोस, फिर भी किसी ने लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया।